सब्सक्राइब करें आर के सर्विस सेंटर चैनल को और दबाइए बेल आइकन का बटन अपकमिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हमारे यूट्यूब चैनल आर के सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है फ्रेंड। और जैसे कि देख पा रहा हूँ आपके ये हीरो मैस्ट्रो है। यानी आज की वीडियो में बताने वाला हूँ फ्रेंड के यानी हीरो मैस्ट्रो में जो ब्रेकिंग साउंड की प्रॉब्लम जो होती है, यानी ब्रेक साउंड, यानी ब्रेक लगाने पर आवाज़ जो करते हैं ब्रेक, क्या प्रॉब्लम होती है फ्रेंड, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन और किस वजह से आवाज़ आती है वो बताऊँगा। ठीक है फ्रेंड, तो चलो वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले तो हम बात करते हैं ब्रेक साउंड की प्रॉब्लम की। ठीक है, जैसे कि ये मैंने इसका टायर खोल दिया है, इसके ब्रेक शू निकाल दिए हैं और ये रहा जहाँ पर ब्रेक शू लगते हैं। ठीक है फ्रेंड, जो ब्रेक साउंड जो आती है प्रॉब्लम फ्रेंड, जो ब्रेक साउंड की जो प्रॉब्लम आती है वो क्यों आती है, जैसे कि आप देख रहे हो ये ब्रेक की कैम हुई, ये कैम लीवर और ये कैम। ठीक है, ये कैम अभी इस टाइम सॉफ्ट चल रही है, काफ़ी सारी सॉफ्ट है। ठीक है, ये हीरो मैस्ट्रो की कैम सिस्टम है, यानी गियर बॉक्स भी इसी साइड लगा हुआ होता है। ये यहाँ पर गियर बॉक्स ही है इसमें, जिसमें ये साबुत पड़ रही है ना, ये गियर बॉक्स साबुत है यहीं पर होता है। ठीक है, तो जैसे कि हम बात करते हैं इसकी जो कैम फ्री चल रही है फ्रेंड, अगर ये कैम जाम हो जाए, यानी ये जो एकदम स्मूथ चल रही है कैम, अगर ये जाम हो गई तो तब ब्रेकिंग टाइम साउंड आती है बहुत ज़्यादा। ऐसी कंडीशन में पहिया जाम भी हो जाता है और गिरने के चांसेस होते हैं अगर ये कैम जाम होती है ब्रेकिंग टाइम। ठीक है, ये अक्सर शिकायत तब आती है तब यहाँ पे पहिए में काफ़ी कचरा, जैसे कि इस कंडीशन देख रहे हो, ये इतना सारा कचरा, ये कितना कचरा है, ये काफ़ी सारा कचरा इधर इकट्ठा हुआ है बहुत ज़्यादा। यानी यहाँ पर कचरा डस्ट इकट्ठा होने से बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो तब जाके ये कैम जाम होती है और तब जाके ये ब्रेकिंग साउंड की प्रॉब्लम आती है। एक प्रॉब्लम ये होती है। दूसरी बात ये है कि ये कभी भी हम नदी में या फिर नहर में या फिर नाले में कहीं पानी के रास्ते में हम स्कूटी को चलाते हैं, अगर वहाँ को निकालते हैं तो फ्रेंड ऐसी कंडीशन में भी ये कैम जाम हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर पानी आने से यहाँ पे जंग लग जाता है कैम को जंग लगने से ऐसा होता है कि ये जाम होने से फिर ब्रेक शू जाम होने लगते हैं। ब्रेकिंग लगाने पर आवाज़ आती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि एकदम मूव नहीं कर पाती ना ये कैम, तब जाके साउंड निकलती है बहुत ज़्यादा आवाज़, क्योंकि चीज़ों की जो आवाज़ आती है वो यही आती है। तो फ्रेंड अक्सर इसमें यही प्रॉब्लम होती है। और अब इनको सही कैसे करते हैं फ्रेंड, देखो पहली बात तो इसको हम अच्छे से सफाई करेंगे बिल्कुल बढ़िया तरीके से। ये जो सिस्टम है जहाँ ब्रेक शू लगेंगे, ठीक है, और ये इन ब्रेक शू की भी सफाई होनी है यहाँ से प्लस इधर साइड से। ठीक है, दोनों साइड से अच्छे से एमडी पेपर से ब्रेक शू की सफाई करने के बाद प्लस एक बात और कि ये जो यहाँ पर है यहाँ से भी सफाई होनी बहुत ज़रूरी होती है। जहाँ पर ये निशान देख रहे हो ना आप कैम का, इस जगह से भी सफाई होनी बहुत ज़रूरी होती है। प्लस फिर आप यहाँ पर को ऑयल डालना इस जगह पे, ये जो देख रहे हो आप ना, ये जो हिला है यहाँ पर को ये गैप आ रहा है, ये यहाँ पर को इस जगह को ऑयल डालना आप अच्छे तरीके से, प्लस दोनों साइड, एक इस साइड प्लस इस साइड, यहाँ से ऑयल डाल के ये जो कैम जाम हो, यानी इसको बिल्कुल सॉफ्ट कर लो आप। यानी बिल्कुल इसको सॉफ्ट करने के बाद अच्छे तरीके से फिर इसको अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गई तो ठीक है, ओके। फिर इसको ब्रेक से साफ करके ब्रेक से फिट कर दें। ठीक है, फिर यहाँ पे एमडी पेपर में जितना भी कचरा है इसको अच्छे तरीके से, यानी जो हब है हब में अच्छे तरीके से एमडी पेपर लगा के इसको साफ करें और साफ करने के बाद फिर इसको फिट कर दें। ठीक है, और दूसरी बात यह है कि फ्रेंड इसकी जो वायर है ना, ये वायर भी एकदम सॉफ्ट चल रही हो, कोई प्रॉब्लम ना हो इसमें, क्योंकि कुछ वायरें भी ऐसी कंडीशन में होती है कि जो वायर जाम होती हैं, वायर जाम होने की वजह से भी काफ़ी प्रॉब्लम होती है, ब्रेकिंग साउंड होती है, ब्रेक जाम की प्रॉब्लम होती है। ब्रेक वायर सॉफ्ट हो, ये कैम सॉफ्ट हो, तब जाके ये प्रॉब्लम नहीं होती है स्कूटर में। ठीक है फ्रेंड, तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आएगी और फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। और कोई आपकी राय है तो आप कमेंट में जरूर भेज सकते हैं और मैं आपको रिप्लाई जल्दी बताऊंगा। अगर और कोई क्वेश्चन है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके मुझसे बात कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आएगी। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। ओके फ्रेंड, बाय।